वीवी टेक्नोलॉजी में आपका स्वागत है दोस्तों। आज मेरे पास सैमसंग का 26 इंची का एलसीडी रिपेयर होने के लिए आया है। इसमें प्रॉब्लम यह है कि इसमें पिक्चर तो आ रही है मगर साउंड नहीं आ रहा। आइए मैं आपको इसको ऑन करके दिखाता हूँ। दोस्तों टीवी मैंने ऑन कर लिया। आप देख सकते हैं कि इसमें आवाज़ नहीं आ रही है। अब मैं आपको टीवी का वॉल्यूम बढ़ा के दिखाता हूँ। ये देखिए मैंने इसको पूरा 100% कर लिया है। इसके अंदर आवाज़ नहीं आ रही है। अब मैं आपको सेटअप बॉक्स का वॉल्यूम बढ़ा के दिखाता हूँ। ये वजह से मैंने वॉल्यूम फुल कर लिया मगर फिर भी इसके अंदर आवाज़ नहीं आ रही है। आइए अब टीवी को हम खोल के चेक करते हैं इसके अंदर प्रॉब्लम क्या है। दोस्तों मैंने टीवी खोल लिया है। अब हमको सबसे पहले ये पता करना है कि हमारे सर्किट में प्रॉब्लम है या हमारे स्पीकर में प्रॉब्लम है। आइए सबसे पहले हम इसके स्पीकर चेक करते हैं। सबसे पहले हम मल्टीमीटर को बजर में सेट कर लेंगे। आप देख सकते हैं। अब हम इसके स्पीकर चेक करेंगे। देख सकते हैं इसमें कोई भी कंटिन्यूटी शो नहीं हो रहा है। इसका मतलब ये स्पीकर ख़राब है। अब हम दूसरा स्पीकर चेक करते हैं। ये देख सकते हैं इसमें भी कोई कंटिन्यूटी शो नहीं कर रहा। इसका मतलब है कि ये हमारा स्पीकर ख़राब है। अब हमको ये पता करना है कि हमारे स्पीकर के साथ साथ हमारे सर्किट में कोई प्रॉब्लम तो नहीं है। इसके लिए हम अलग से एक स्पीकर लगा के चेक करते हैं कि इसके अंदर साउंड आ रहा है कि नहीं आ रहा। आइए पहले हम इसका स्पीकर लगा के चेक कर लेते हैं। दोस्तों मैंने टीवी ऑन कर लिया। अब मैं स्पीकर लगा के चेक करूँगा इसकी आवाज़ आ रही है कि नहीं आ रही। आप देख सकते हैं इसके अंदर आवाज़ आ गई है। इसका मतलब है कि हमारे स्पीकर ही ख़राब है। जो हमारा जो ये सर्किट है ये ठीक है। आइए अब इसके स्पीकर हम चेंज करके देखते हैं। दोस्तों इस स्पीकर की जगह मैं ये स्पीकर लगाऊंगा क्योंकि कस्टमर का कहना है कि बार-बार स्पीकर ख़राब हो जा रहे हैं। आइए इन स्पीकरों में सोल्डरिंग कर लेते हैं। मैंने स्पीकर में सोल्डरिंग कर लिया है। आप देख सकते हैं। आपको एक ज़रूरी बात और बताना चाहता हूँ। स्पीकर में माइनस का निशान और प्लस का निशान भी ऐसे लिखा होता है। ये देख सकते हैं आप। इसी तरीके से आप स्पीकर में वायर कनेक्शन करें। ये देखते हैं रेड वाली वायर हम प्लस में लगाएंगे और ब्लैक वाली वायर हम माइनस में लगाएंगे। यदि आप इस तरीके से स्पीकर के कनेक्शन नहीं करते हैं तो हो सकता है कि आपके स्पीकर जल्दी ख़राब हो जाए। आइए अब स्पीकर को हम फिट कर लेते हैं। दोस्तों आप देख सकते हैं मैंने स्पीकर फिट कर लिया है। ये देखते हैं दोनों स्पीकर मैंने फिट कर लिए। आइए अब मैं आपको टीवी ऑन करके दिखाता हूँ। टीवी में आवाज़ आ चुकी है दोस्तों। अब मैं इस टीवी की आवाज़ कम कर देता हूँ। दोस्तों इस टीवी में स्पीकर की प्रॉब्लम थी। उम्मीद करता हूँ कि आपको ये वीडियो पसंद आई होगी। मिलता हूँ नेक्स्ट वीडियो में। धन्यवाद।